तो भाई 63,000 रुपए में एक आपके लिए ऐसा पीसी बिल्ड आया हूं आज की वीडियो में, जिसके ऊपर गेमिंग एडिटिंग स्ट्रीमिंग आप इजीली कर सकते हो। कंपोनेंट्स की बात करते हैं, Ryzen 5 5506 कोर 12 थ्रेड की परफॉर्मेंस के साथ में मिल जाएगा। मदरबोर्ड कंपेटेबल MSI का B450M A Pro Max 2 रैम स्लॉट में मदरबोर्ड रहने वाला है। 3050 6GB ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं, गीगाबाइट ब्रांड का। गेमिंग एडिटिंग अच्छी से हो जाएगी इसके ऊपर आपकी। रैम जो इसके अंदर यूज कर रहे हैं भाई, रैम अच्छी यूज कर रहे हैं। 16GB की 8x2 RGB वाली रैम यूज कर रहे हैं हम इस पीसी बिल्ड में। स्टोरेज की बात करें तो 512GB NVMe SSD यूज कर रहे हैं स्टोरेज। पावर सप्लाई आप देख ही सकते हो, 550 वोल्ट 80+ ब्रोंज यूज कर रहे हैं। कैबिनेट एक ARGB बढ़िया सा कलर, अपनी मर्जी अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। पीसी बिल्ड की प्राइस आपको मिल जाएगी 63,000 रुपए। अभी होली का ऑफर भी चल रहा है, आप हमारे चैनल पे जाके वीडियो भी देख सकते हो। होली स्पेशल ऑफर वीडियो अपलोड कर दिया हमने, उसमें आपको डिस्काउंट रेट पे और भी अच्छा प्राइस मिल सकता है।